नमस्कार, स्वागत आप सभी का मार्केट टाइम्स टीवी पर। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और चर्चा होने जा रही है आज के मौसम के हाल की। हम आपको बताएंगे कि आज 24 घंटों के दौरान भारत के किस राज्य में कितनी वर्षा देखने को मिलेगी, मौसम विभाग ने कहां पर किस राज्य में अलर्ट जारी किया है और आने वाले दिनों में मौसम कैसा रह सकता है। तो आपको बता दें कि आज 24 घंटों के दौरान उप हिमालयी पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम और अरुणाचल प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है और शेष भारत में मौसम शुष्क ही रहेगा। वहीं 24 से 48 घंटों में उत्तर और मध्य भारत में दिन और रात के तापमान में और गिरावट की संभावना बनी हुई है। तो वहीं देश के अधिकांश हिस्सों में अब तापमान बढ़ गया है, इसके कारण सर्दी में कमी देखने को मिल रही है। वहीं भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी कि IMD ने सोमवार को अगले कुछ महीनों के तापमान और मौसम के बारे में बताया है। उसके अनुसार इस साल मार्च से लेकर मई तक काफ़ी लू चलने के आसार हैं और इसी के साथ IMD ने यह भी कहा है कि मंगलवार की रात से पश्चिमी विक्षोभ उत्पन्न हो रहा है। इसके कारण उत्तर के अधिकांश हिस्सों में बारिश और बर्फबारी देखने को मिलेगी। IMD के अनुसार पहाड़ी राज्यों में बारिश और बर्फबारी के आसार बनने के कारण एक बार फिर से पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो गया है। पश्चिमी विक्षोभ के कारण मौसम करवट ले रहा है। मौसम विभाग के मुताबिक इस पश्चिमी विक्षोभ का असर 2 मार्च की रात से ही हिमालय क्षेत्र में दिखना शुरू हो जाएगा और इसके कारण 3 और 4 मार्च को भी जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, लद्दाख और गिलगिट बल्टिस्तान और मुजफ्फराबाद में बारिश और बर्फबारी देखने को मिल सकती है। तो वहीं IMD ने सोमवार को मार्च से मई तक के अपने ग्रीष्मकालीन पूर्वानुमान में कहा है कि उत्तर, पूर्वोत्तर और पूर्व एवं पश्चिम भारत के कुछ हिस्सों में दिन का तापमान सामान्य से अधिक रहने की आशंका है। हालांकि दक्षिण एवं उससे सटे मध्य भारत में दिन का तापमान सामान्य से कम रहने का अनुमान जताया गया है। छत्तीसगढ़, ओडिशा, गुजरात, तटीय महाराष्ट्र, गोवा एवं तटीय आंध्र प्रदेश में अधिकतम तापमान सामान्य से अधिक रहने का अनुमान लगाया गया है। वहीं IMD ने कहा है कि दिल्ली NCR में मार्च से मई तक लू चलने के और दिन और रात के तापमान में सामान्य से अधिक रहने के आसार हैं। उन्होंने कहा है कि हरियाणा, चंडीगढ़ और दिल्ली में तापमान सामान्य से 0.5 डिग्री सेल्सियस तक अधिक होने की 60% संभावना बनी हुई है। तो ये था आज के मौसम का हाल। फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही। कहीं मत जाइएगा क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार ये बना रहेगा मार्केट टाइम्स टीवी पर। मार्केट टाइम्स टीवी पर चल रहा है बूझो तो जाने क्विज कॉन्टेस्ट। अब आपके पास मौका है हर रोज इनाम जीतने का। जी हाँ, मिक्सी, ग्राइंडर, मोबाइल फोन और ना जाने क्या क्या। अगर आप मार्केट टाइम्स टीवी के सब्सक्राइबर हैं तो हर रोज आप जीत सकते हैं मार्केट टाइम्स टीवी पर आकर्षक इनाम। और अगर आपने मार्केट टाइम्स टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करें। मार्केट टाइम्स टीवी पर चल रहा बूझो तो जाने क्विज कॉन्टेस्ट, जिसमें हम हर प्रोग्राम के अंत में पूछते हैं आपसे अर्थव्यवस्था, कमोडिटी बाजार, मंडियों का हाल, शेयर बाजार पर सवाल। सही जवाब देने वालों में से विजेता को लकी ड्रॉ के द्वारा चुना जाता है और उस विजेता को मिलता है मार्केट टाइम्स टीवी की तरफ से पुरस्कार। बस आपको सवाल का जवाब देने से पहले मार्केट टाइम्स टीवी को भी सब्सक्राइब करना है। आज का सवाल है, भारत में प्राकृतिक रबड़ का उत्पादन सबसे अधिक किस राज्य में होता है? आपके ऑप्शंस है ऑप्शन ए केरल, ऑप्शन बी कर्नाटक, ऑप्शन सी तमिलनाडु, ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश। जवाब के लिए टाइप करें रबड़ ए, रबड़ बी, रबड़ सी, रबड़ डी। आपको मार्केट टाइम्स टीवी चैनल को सब्सक्राइब करना है और जवाब व्हाट्सएप करना है। आप जवाब व्हाट्सएप कर दें 9953882229 पर। आप में से लकी विजेता जीत सकता है वेल नोज ट्रिमर।